2016 was a year that belonged to this lady on my left. You know, very few of them get the critical acclaim of the so-called critics, of the so-called public. And then after that, when it makes so much money at the box office, इनकी एक दो फिल्में ही काफी थी पूरे साल को कमाने के लिए. अनुष्का, बहुत बहुत शुक्रिया फॉर जॉइनिंग मी. थैंक यू. एंड फॉर अ मैन दैट इज ग्रोइंग इन स्टैचर एवरी सिंगल डे फ्रॉम द फर्स्ट टाइम दैट ही केम ऑन स्क्रीन एंड दे ऑल वेंट वाव विद उड़ता पंजाब. आई एम सो ग्लैड टू सी नाउ ही इज एवरीवेयर टू बी सीन. दजीत पाजी, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग मी वंस अगेन. लाइक आई से, टू बिग सुपरस्टार्स, ही इज द उभरता सुपरस्टार, बट यू आर जस्ट किलिंग इट एवरी सिंगल डे. आई ऑलवेज से दिस, यू वन ऑफ द फाइनेस्ट एक्ट्रेसेस दैट वी हैड, बट नाउ यू गॉट दिस बिग मनी मेकिंग फिल्म्स बिहाइंड यू. 2016, was it, could it have been any better for you? If I ask you as an actor's perspective, not for the kind of roles, but the kind of appreciation that you got. Yeah, I felt very blessed. Yeah, last year went really well for me. Hmm. And what was best was that they were two very different films. Yeah, totally. And two different roles. So to get appreciation for such characters, it kind of just makes me feel like, okay, chalo, I'm trying something, trying to show my range as an actor, and it is getting appreciated. And of course, films making money, it doesn't hurt. Big time. doesn't hurt. And also, you know, you actually reached out to a very wide audience with Say Like a Sultan. Yeah. Because I had a lot of girls, because I hosted the wrestling league, and I remember them talking about you being a torchbearer at that point of time. They wanted to see that. They wanted to see. Yes, there were lots of varied opinions about the kind of character that you had, but you started that trend. Last year, 2016, was a big year for women. Yeah. So, you know, so. For wrestling, actually, it was. Of course. It's actually really bizarre. A lot of things happened in the field of wrestling. Yeah. Sakshi won the medal. Yeah. Yeah. Sultan was the first film that was made on wrestling, and then Dangal ended the year. Yeah. So, I think it was like, you know, bolte na wo sitaron mein jo kuch hota hai. So, I think it's sitaron mein. ये कुश्ती का था. बट इवन टुवर्ड्स द एंड ऑफ द ईयर, यू नो, व्हेन वी केम टू एदिल मुश्किल, आई रिमेंबर कॉलिंग, आई नेवर कॉल्ड करण लाइक दिस. आई कॉल्ड हिम आफ्टर, आई सेड आफ्टर कल होना हो कभी अलविदा ना कहना, यू टच्ड मी हियर एंड नाउ आई एम फीलिंग इट हियर. दे वर वेरी पोलराइज्ड ओपिनियंस ऑन इट आल्सो. बट द पॉइंट इज द फिल्म इटसेल्फ. आई रिमेंबर मीटिंग विद रणबीर आल्सो. द रिस्पॉन्स दैट केम, पीपल आदर लव्ड इट और दे डिडंट लाइक इट एट ऑल. When you're an actor, do you deal with that kind of zone also? Because you don't exactly know what to, you know, you're very critical of yourself. Yeah. But do you know how to take those opinions in at that point of time? It's very polarized. Yeah. But I was actually getting only the good ones. I was only hearing about your the good ones. So then that really kind of cushions and pads it up for you, so you feel a little better. Yeah. But I think for a film like Ae Dil Hai Mushkil, which is, if you can't relate to the characters, which a lot of people might not be able to. There are some people saying ये मेरी biopic है. They were looking at. They were looking at Ranbir's character and saying ये तो मेरे साथ भी हुआ है, ऐसे मुझे एक लड़की ने friend zone कर दिया था. So people who could relate to it, they felt like they connected with it and they liked the film. And then if you don't relate to this concept of एक तरफा प्यार, then it won't go down well with you, because essentially it's just story following characters. If you don't relate to the characters, you won't like the film. It's as simple as that. Actually, plot nahi tha. Actually, that's essentially what happens sometimes with the film. But Diljit Paji, aapke character ke sath har kisi ne relate kiya tha. You know, you are being called like a sex symbol now. How do you deal with this zone? What? Because it does work. Why everyone says itne good looking, itna ye. This new zonality that, you know, kapdon ke styling ke bare mein, I have always spoken about it. How are you dealing with this adulation apne fans ke sath mein? एक्टिंग एंड आवाज के लिए तो पहले अप्रिशिएटेड थी, बट नाउ फिजिकलिटी एंड लुक्स पर काफी चर्चा हो रही है. पता नहीं, ये मैं कंफर्म करके आपको बता रहा हूँ कि मेरी ये सोर्सेज से आ चुकी है. अच्छा, सो आर यू एंजॉयिंग दिस न्यू एडुलेशन नाउ दैट यू आर मोर एक्सेसिबल ऑल्सो? पहले शायद लोग आपको इतना देख नहीं पाते थे, अब भारतीय नॉर्थ इंडियन पब्लिक के सामने आप आ गए हैं. हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी. तो अब ये नया जोन कैसा, आर यू एंजॉयिंग बीइंग इन द स्पॉटलाइट कॉन्स्टेंटली? वेरी वेरी मच एंजॉयिंग. एंड अभी तो ये स्टार्ट है, आई होप और अच्छा हो जाएगा. नहीं, इससे अगर ऐसे स्टार्ट आप बोलोगे इतनी हम्बल तरीके से, बहुत अमेजिंग हो जाएगा. बट वैसे 2016 में अगर फिल्मों की बात करें तो बहुत अलग अलग फिल्में आई थी. एज एन एक्टर ऑल्सो, डिड यू फील वेरी एक्साइटेड, क्योंकि इतना स्कोप मिल रहा है हर किसी को जस्ट टू वॉच? आप फिल्में देखते हैं वैसे, आप जाते थिएटर्स के अंदर? सो जस्ट टू सी द स्कोप ऑल्सो जो फिल्मों में मिल रहा है, इवन फॉर लाइक टू न्यू गर्ल्स जैसे दंगल में आया था, तो क्या एक्साइटमेंट रहती है, यू नो, व्हेन यू नो अबाउट द स्क्रिप्ट्स? जब सुल्तान आई थी पिक्चर जी, तो उसके बाद मैं थिएटर में देखी वो जी. उसके बाद जब दंगल का प्रोमो चला वो सेम स्कूटर पे, और मुझे लगा यार ये तो मैंने देख लिया. करेक्ट, मुझे सेम लगा. हाँ, तो मैं मुझे लगा यार ये कैसे ये, बट सैल्यूट है उस बंदे को. जब मैंने वो पिक्चर देखी तो मैं उस पिक्चर में भी सारा टाइम रोता ही रहा. और एक ही सब्जेक्ट पे 6 महीने बाद पिक्चर आई,
और इतना बड़ा बिजनेस एंड एक्चुअली इट्स अमेजिंग. इनफैक्ट सुल्तान एंड दंगल जस्ट डोमिनेटेड द एंटायर 2016. अनुष्का कैसी लगी? अनुष्का मुझे पता है ऑलवेज ऐसी लगती है कि मुझे लगता है कि जैसे सचिन तेंदुलकर खेलते थे जिम्बाब्वे के खिलाफ मजा नहीं आता था, यू नो कई बार जीरो पर आउट हो जाते थे, लेकिन जब ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेलते थे, जब पाकिस्तान के खिलाफ खेलते थे तो बेस्ट परफॉर्मेंस निकलती थी. मुझे लगता है अनुष्का का परफॉर्मेंस तब ज़्यादा उभर के आता है जब बहुत चैलेंजिंग रोल उठाती हैं, और 99% सिर्फ चैलेंजिंग रोल ही उठाती हैं. तो एज अ व्यूअर अगर आपको तारीफ नहीं सिर्फ and not forget about her as a producer right now. When you went and saw it, aapko dikhna with Salman bhai, very big deal. And in a film which is supposed to be Sultan, and she came out with as much. Tell me about that. Yes, jab Sultan ke promo bhi chale the, tabhi matlab aise nahi tha ki dikh nahi raha tha, tabhi se dikh raha tha, Arfa tabhi se dikh rahi thi. Aur jab film bhi humne dekhi, to wo equal tha. Ek jagah mujhe, maine discuss bhi kiya tha ki एक ऐसा पॉइंट है उसको थोड़ा और एलैबोरेट करना चाहिए था, थोड़ा और करना चाहिए था, लेकिन पिक्चर बहुत अच्छी थी, मैंने इनको बताया भी था. Were you having critical discussions while you were shooting for Filori? नहीं, बिल्कुल नहीं. But how do you now feel going back and forth? I always find being a producer is more empowering, isn't it? Yeah. But would you rather just be an actor? No. Because you've tasted success as a producer with NH10, that's why? No, because I'm enjoying the responsibility. I think I've realized that maybe what you were saying with my characters that I play on screen, the more challenging they are, the better I get at it. I think with me, the more responsibility I get, the better I perform, I feel. So for me, doing both things is far more satisfying creatively. And I think I get to collaborate on a much deeper and larger level. And I think that is something that maybe I was always somewhere subconsciously, wanting. But it wasn't, happening because I didn't think this was the way it was going to happen. Yeah. I was always thinking that I'll get some film or some role or something like that. Hoga, but nahi ho raha tha because I was getting all these amazing films and I was working with all these superb directors, getting good characters to play. Appreciation bhi mil raha tha. But ye jo ek feeling hoti hai na, like creating something from scratch, like you feel so connected to it. It's a very emotional and a feeling. And I'm thoroughly enjoying it. And I'm happy that, we are getting to work with like such... talented people like Anshay was the director, whoever works, with our production, talented actors like Diljit, Suraj, Mehreen. So it's great to collaborate with such amazingly talented people. When you do decide to become a producer, 99.99% of people in the world is at a much later stage in their career. I know a lot of people would have actually dissuaded you by saying, nahin, abhi nahin. चलो ये तो मैं बोली था बिकॉज आई कैन से इट विद यू. अ लॉट ऑफ पीपल एक्चुअली बिकम प्रोड्यूसर्स व्हेन दे डोंट स्टार्ट गेटिंग द वर्क दैट दे वांट. एंड लोग बोलते हैं यार काम नहीं है तो ये प्रोड्यूसर बन गए. तुम्हारे साथ ऐसा बोल नहीं सकते. सो डिड यू वर यू सेकंड क्वेश्चनिंग योरसेल्फ और सेकंड गेसिंग योरसेल्फ? आई नो विद एनएश एंड सच अ डिफरेंट काइंड ऑफ फिल्म दैट यू केम आउट विद आल्सो. व्हेन आई स्पोक टू कनिका आल्सो शी सेड आई डिडंट अंडरस्टैंड ओनली हाउ दे वर ट्राइंग टू मेक दिस सॉन्ग एंड शी सेड वन ऑफ द बेस्ट सॉन्ग्स ऑफ माय लाइफ एंड दैट कनिका सेइंग दैट इज अ लॉट. सो डू यू नॉट लिसन टू एनीवन एज यू नो वंस यू मेड योर माइंड? अपनी सुननी है, बस अपनी की सुननी है. नहीं, मैं सबकी सुनती हूँ लेकिन फिर मैं अपनी करती हूँ. और अगर मुझे कोई चीज़ बहुत स्ट्रांगली फील होती है, इंस्टिंक्ट्स अगर बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली आती है किसी चीज़ के लिए, सो देन मुझे लगता है कि ये एक साइन है एंड आई मस्ट फॉलो. फिर मैं ज़्यादा उसके बारे में सोचती नहीं हूँ. NH10 व्हेन इट हैपेंड एंड आई डिसाइडेड टू प्रोड्यूस द फिल्म, ऑफकोर्स इट वॉज अ डिसीजन दैट आई टुक नोइंग वेरी वेल दैट माई ब्रदर एंड मी वर गोइंग टू डू दिस टुगेदर, अदरवाइज इट वॉज इम्पॉसिबल टू डू इट. यू नो ही इज द रीज़न वाई वी हैव दिस कंपनी. But at that time, I feel like if I had given a little bit more thought to it, I probably would have changed my mind. Oh, so you wouldn't have done it? Yeah, I'll tell you why. Because I decided. The next day I said, I'll do the film and I'll get on this on film as a producer, so I know that we'll be able to make this film. So this I did it very quickly because I feel like if I had pondered over it a little bit, there were a lot of people who started giving a lot of advice and I'm sure they've wished well. Yeah. But sometimes I think people see things from what they know, what they've seen in life. Unka tajurba. तो उस समय पे लोग मुझे dissuade कर रहे थे जैसे आप बोल रहे थे. फिर आगे जाके जब लोगों को पता चला कि मैं प्रोड्यूस कर रही हूँ, तो इंडस्ट्री के काफ़ी लोग थे और काफ़ी लाइक कुछ सीनियर लोग थे. लाइक पीपल लाइक मुकेश बट एंड ऑल वर वेरी एनकरेजिंग. ही कॉल मी एंड ही रियली वॉज वेरी एनकरेजिंग. बट देन देयर वर सम पीपल ऑल्सो हु सेड आई डोंट थिंक यू शुड बी डूइंग दिस, यू नो यू आर एट अ यू इन द You're an A-list actress who's on the way up. You shouldn't be doing this. Yeah, right? You are getting all the work, whatever you want. You're working with all these directors and everything. Why are you doing this? It is something actresses do at the end of their career. Correct. So, now, logically, I was like, ये तो बहुत ही stupid बात हुई ना. जब अभी मैं
अगर अभी मैं कोई फिल्म करना चाहती हूँ तो लोग उस पर पैसे लगाने के लिए तैयार होंगे. प्लस आपको हर चीज जो चाहिए होगी वो शायद मिल जाएगी. अभी मिल जाएगी तब मुझे कौन देगा? अगर मेरी वैसे कोई पिक्चर नहीं देखना चाहता है तो मैं कैसे प्रोड्यूस कर पाऊंगा? बहुत मुश्किल होगा प्रोड्यूस करना. तो आई डोंट सी एनी सेंस इन दैट. एंड आई फील लाइक इफ आई वर्क सो हार्ड टू गेट टू वेयर आई एम एंड ऑनेस्टली यू नो आई कीप टेलिंग दिस ऑल द टाइम दैट आई नेवर डिसाइडेड एंड नेवर प्लान्ड ऑन बिकमिंग एन एक्टर. नाउ दैट आई एम एन एक्टर आई नो दैट दिस वाज प्लान्ड फॉर मी, दिस वाज डन फॉर मी. सो आई कांट बी स्केयर्ड देन, यू नो, बिकॉज देन आई हैव टू मेक द मोस्ट ऑफ दिस अपॉर्चुनिटी. सो दैट्स व्हाई आई Yeah, so then I just went after it. Diljit Paji, if I now speak about, वैसे आपने कभी कोई एक्टर डायरेक्टर मतलब प्रोड्यूसर के साथ काम किया है जो उसी फिल्म के प्रोड्यूसर थे या एक्टर थे अभी तक? नहीं, पहली बार. तो कुछ apprehensions रहते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं. या सेट पर आकर शी ये प्रोड्यूसर का जो खिताब है और जो टैग है और जो कोट है वो पीछे छोड़ के आ जाते हैं? नहीं, मुझे तो कभी फील नहीं हुआ. मुझे पता नहीं चला कौन प्रोड्यूसर है सेट पे. एक्चुअली सब अच्छे प्रोड्यूसर कौन है? आपके भाई हैं आप, कौन है? अच्छा, आपके प्रोड्यूसर का काम का है? यू साइन द चेक क्या? सी इट्स वेरी डिफिकल्ट टू से सबको. एक्चुअली आई हैव टू क्लियर दिस आउट, किसी को समझ नहीं आता है. दिलजीत पाजी, पहले आपसे पूछते हैं, फाइनेंसर प्रोड्यूसर क्या होता है? ये चेक साइन करी थी क्या? ये डिसाइड करी थी कि ऑल दोस थिंग्स ऑन द सेट? नो, नहीं, बिल्कुल नहीं. अनुष्का, डू यू साइन द चेक्स? नो, बिकॉज़ द मनी केम फ्रॉम फॉक्स, सो नन ऑफ अस वर साइनिंग द चेक्स. सो देन प्रोड्यूसर का मतलब क्या होता है? मतलब We put the film together. You put it together. आप assembly line production है. ये तो बहुत ऐसे बोल रहे हैं. It's like right from the beginning, from this time that the idea thought came, then you know sanctioning the script and then getting a writer on board to write it. तो हर किसी को लगता है producer is a loaded वाला. और जब अगर picture ना चले तो producer का बड़ा नुकसान होता है. I can tell you one thing कि मुझे ऐसा कुछ भी ऐसे loaded feeling नहीं हो रही है. मैंने दो फिल्में release करी हैं और in fact It's मतलब ये वो लेडी है दिलजीत पाजी, आपको बताया, जो रणवीर ने हमें बताया था, जब ये गाड़ी खरीदती है तो एक टाइम पर दो गाड़ियां ले लेती हैं, एक नहीं लेती हैं. सो या शी इज अ लिटिल डिफरेंट. बट यू कमिंग ऑन, ही इज स्पॉइलिंग माय रेपुटेशन. वो उस इंटरव्यू को 10 लाख से ज्यादा लोग देख चुके हैं जहां पे ये बहुत खर्चा करती हैं और उनको कुछ आइडिया नहीं है. तो मैं इनकी इनसाइड बातें आपको बाद में बताऊंगा, बट आई नीड टू नो द एक्टर इनसाइड यू. फिलोरी कम्स आउट और एक अलग किस्म का स्क्रिप्ट है, अलग किस्म का प्रोमो था. इट वाज नाइस, द पीपल लव्ड इट, देयर वाज अ ग्रेट रिएक्शन टू इट. एंड इनिशियली इट वाज नॉट अ वाइडस्प्रेड कि वाओ, समझ नहीं आया थोड़ा. Then they figured it out. They liked it. The number of views went up. When the script came to you, इस बार आपने yes कैसे? वैसे आप yes के लिए थोड़ा time लगाते हैं. तो ये immediate yes था या थोड़ा समय लगा? नहीं, same day. अच्छा? हाँ, same day मैंने script सुनी. जी. और शाम को मेरी flight थी early in the morning, तो शाम को yes मैंने हाँ बोली. तो ऐसा क्या, इतना amazing क्या jump out क्या हुआ कि आपने उड़ता के बाद immediately इस पे yes कर दी? हाँ, उसका climax जो film का मैं बता नहीं सकता जो. जी. नहीं, नहीं. So is that enough for you to just say yes to yes, it? Yes, वो मतलब मुझे touch कर गया था. And why Diljit Paji? मुझे जब Karnesh ने phone किया था, जी. So I was shooting somewhere, he called me, he said, यार Diljit really liked the film and he has said yes and he was crying in the climax. So that was a good narration या good script? Very good script. तो मुझे क्या? Very good narration. So I was because you know. Actors take so long, yeah. Firstly, तो मतलब How you're saying actors take so long? No, I'm serious. I don't. मैं अपना कर्म इतना अच्छा कर रही हूँ कि जो कभी मुझे कोई script देता है, मैं तो बस बोलती हूँ दो दिन में वापस बता दूँगी. दो दिन में I'll call you back. I was like, I'll keep my karma clean because this will come back to me. Yeah. But he was so professional and you know he gave a date. He met us for the narration. He gave and that's how I deal. You know, whenever someone comes to me for a script, मैं उसी समय जवाब दे देती हूँ. Correct. You know, I don't like कि लटका के नहीं रखती हूँ. And I thought he was and the fact that he can decide on the spot like that. It just shows that you know he's a thinking person. No, you always seem very sorted to me. आपका जो हर चीज़ की planning रहती है career के हिसाब से, everything is always sorted. अभी recently आपका जब single भी आया था, everything was perfectly planned. Everything going according to plan. या फिर आपको realize हुआ अब ये Bollywood के अंदर आप बहुत घुस चुके हो, right? Now everybody is there. नहीं, लोग तो आपसे मिल रहे हैं, लोग आपकी चर्चा करते रहते हैं, क्योंकि एक बढ़िया performance अगर हो जाता है तो उसके बाद सब set हो जाता है मामला. Have things become a lot easier? हाँ, easy है. मैं life को नहीं, औखी नहीं है, ठीक है, बिल्कुल नहीं. बट आपने ना बोलना सीखा है, मुझे लगता है आपसे ना नहीं बोला. नहीं नहीं, हमने चार पांच फिल्मों को ना किया है और पता नहीं अब मैं सोचता हूँ कि यार मैंने ठीक किया कि नहीं किया है. जी, अच्छी पिक्चर तो वो भी इम्पल्सिव होता है, एक दिन भी नहीं लगाते सोचने के लिए. मैं तो हाँ, कहानी चलते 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 डिसाइड हो जाता है कि यार ये मैं इसको अभी कैसे कहूँगा. जी, फिर हमने एक जवाब निकाला है कि हम इस जोन में नहीं है. अब नया सोचना पड़ेगा कुछ. एक सेकंड, आजकल डेट प्रॉब्लम को नहीं यूज करता है जी? आप डेट प्रॉब्लम का एक्सक्यूज डेट आप बोलोगे, वो बोलता है आप बताओ सर. हाँ. तो ये एक्सक्यूज. अच्छा, हम उस जोन में नहीं है. सो विदाउट एक्सप्लेनिंग द जोन टू मी, कैसा जोन आपको ऑफर हुआ था जो बिल्कुल आपको लुभाता नहीं है? मैं प्रोड्यूसर को बता दूंगा अभी, डायरेक्टर्स को. नहीं, वो
फिल्में अच्छी थी, दो तीन फिल्में हमें ऑफर हुई, फिल्में अच्छी थी, मुझे लगा मेरा रोल कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं था, मुझे कुछ ज़्यादा मज़ा नहीं आएगा काम करके, तो फिल्में बहुत अच्छी थी जो ऑफर हुई, लेकिन मेरा रोल ज़्यादा अच्छा नहीं। दिस इज़ अ वेरी इंटरेस्टिंग स्क्रिप्ट ऑल्सो बिकॉज देयर इज़ अ सुपरनैचुरल एलिमेंट टू इट एंड इंडिया में पता क्या है, व्हेनेवर यू डू सुपरनैचुरल दे से यार ये स्पेशल इफेक्ट्स ना ये कैसी होंगी, इसमें बड़ी जजिंग रहती है, कैसी होंगी मतलब पीपल आस्क अ क्वेश्चन, कैसी होंगी, हां कैसी होंगी मतलब कैसे किया होगा, अच्छा लगना चाहिए, यू नो नाउ यू सी हॉलीवुड एंड बॉलीवुड इज द सेम राइट नाउ, सेम डे पर दोनों रिलीज होती है, सो नाउ देयर विल बी ऑलवेज कंपैरिजंस, डज दैट डिटर यू एज एन एक्टर, समटाइम्स यू थिंक दैट इफ आई कांट मेक इट एज गुड, आई रिमेंबर शाहरुख खान टेलिंग मी दिस व्हेन ही वाज मेकिंग रावण एंड देन राकेश जी वाज वाचिंग रावण, ही देयर वाज अमेजिंग चेस सीक्वेंस इन दैट, टिल टुडे आई थिंक वन ऑफ द बेस्ट टेक्नोलॉजिकली चेस सीक्वेंस, राकेश जी सेड मैं कृष्ण बना रहा हूं, मुझे रुकना पड़ेगा थोड़ा, I need to upgrade a little bit of technology to make sure that it matches Absolutely. Up to that. Absolutely. See, firstly, my opinion on this is that today, if you want people to come and watch a movie, if you want footfalls in the theater, you have to offer them much more. So, Filori, I think, is that because while it is a love story, at the heart of it, but attaching the supernatural element, creating a entity, this ghost entity, on VFX by like just with special effects, I think that is not something that has happened before in India, to for sure. Bahar also it's not happened. An actor turned into a character like this has never happened before. So for us that was actually the high, and we were clear. See, we obviously like it's not like we had some, we got some massive budget to make this film or anything, but you know whatever it was, we knew that we will not compromise on this thing. Because otherwise, this film will fall flat. Of course, because if it's a central character, it's going to be a spiritual. But must be difficult for you. Green screen. Supernatural. Supernatural, sorry. Spiritual. But green screen ke saath aap dono ne bahut shooting ki hogi. You enjoy that? Very much. So, kaise aap? I've always found it very irritating to shoot all alone. You must have shot all alone quite a bit also sometimes. ऐसे क्रोमा में अगर शूटिंग कर रहे होंगे आप, आपने तो काफी कुछ विदाउट कैरेक्टर्स भी किया, हर बार साथ में किया है, और आपके तीसरे जो कैरेक्टर है साथ में सूरज, वो तो हमेशा से करते आए हैं, वो तो जिंदगी में सिर्फ लाइफ ऑफ पाई में सिर्फ ग्रीन स्क्रीन ब्लू स्क्रीन अभी भी फिर से, बट आई एम सो हैप्पी दैट यू हैव टेकन इट यार, आई थिंक यार, नो वी आर सो हैप्पी दैट ही डिड द फिल्म, Filori इज अ न्यू फिल्म कमिंग आउट, बट आई विल आस्क यू अबाउट दिस, दिलजीत पाजी, अगर आपको कभी आपके करियर, वेरीड करियर रह चुका है ऑलरेडी, नाउ दिस फाइनल पड़ाव हैज बीन कॉन्क्वर्ड, कोई अगर आपको चूज करना पड़ता है जो आपका रोल प्ले करेगा, हाउ विल दे प्ले द बायोपिक, आजकल बायोपिक्स का जमाना है, हु वुड प्ले दिलजीत पाजी इन अ बायोपिक, कौन एक्टर आपको प्ले करना है, हाँ मुझे प्ले करना है, नहीं नहीं कोई एक्टर को चूज करना है जो दिलजीत दोसांझ प्ले करेगा, कोई भी कर सकता है, अरे वेरी इजी, नहीं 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 ऐसा नहीं सर, यू हैव नोबडी इन योर माइंड, यू हैव समवन हु कुड बी एज यू आर एज मी, या First of all, I think it's too soon for to even think something. You already like have a producer. ऐसा कुछ नहीं life में. Legendary status अभी किताब लिख सकते हो already 5 years हो गया है. बिल्कुल भी नहीं हुआ है मतलब ऐसा मैंने कुछ किया ही नहीं life में क्योंकि किसी को मेरे ऊपर किताब नहीं लिखनी चाहिए मतलब ना film बनानी चाहिए उसमें ऐसा कुछ है नहीं ज़्यादा. नहीं already there's enough masala already that we talk about but You're critics. Not going to talk about. Never critics. What do you think of them? Critics? Yeah critics. See, I think I respect everybody's opinion. So whether you're a critic or you're a person who's writing, on Twitter, now people write their own personal reviews also. Twitter, Facebook also, WhatsApp also. People say it on WhatsApp. Yeah. So my father also writes a review. In fact, I have people who don't watch films, and वो बाकी लोगों का review देखकर review निकालते हैं. Yeah. ये actually हमने अनुमान लगा लिया picture बड़ी ख़राब है सरल जी. हाँ. And I realized when my father was writing reviews, that okay, fine. This your father is writing reviews. Yes, he's writing reviews of your films. Yeah. He liked Aadil Mushkil. He writes reviews of promos we show him. So my brother and me show him. Papa, ये promo देखो. He'll write one review on it, like to us only. I'm sorry, what is your dad's name? I have to follow him. Uh-huh. What is your dad's name? I'm not telling you. No, please. Diljit Paji, critics. वैसे अभी तक तो सारे लड्डू बड़े ही बांटे होंगे आपने, अभी तक एक ही क्रिटिक ने कुछ नेगेटिव कमेंट नहीं दिया आपके बारे में, लेकिन क्या सोचते हैं आपको, आप ये क्रिटिक्स के बारे में, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द प्रोफेशनल क्रिटिक्स आल्सो, हर कोई आजकल क्रिटिक है, जैसे अनुष्का भी बोल रही थी, क्या ओपिनियन है आपकी क्रिटिक्स के बारे में? गॉड ब्लेस देम. अगर कोई आपसे अग्री ना करे तो आप रिप्लाई कभी कर पाओगे आराम से? भी बहुत सारे लोग अच्छी तरह ट्रोलिंग इसे जो नहीं, मैं जवाब नहीं दे सकता. यू आर वेरी एक्टिव ऑन सोशल मीडिया. हां मैं, लेकिन जवाब नहीं देता. अच्छा, यू विल जस्ट इग्नोर देम? हाँ, ब्लॉक. खून खोलता है? ब्लॉक. दैट्स द बेस्ट आंसर. बट वो बेस्ट होता है. कभी खून खोलता है? एक्चुअली जब कोई किसी को गाली देता है तो जो बहुत सारे अच्छे कमेंट्स करने वाले हैं, कुछ फैमिली मेंबर्स, लड़कियां लड़कियां ना, अच्छा नहीं लगता कि उनको भी गाली दिखे लिखी हुई. सो मैं तो इजी है ब्लॉक, अगर कोई बहुत ज़्यादा बदतमीज़ है जी. और अगर कोई पर्सनल हो रहा है तो फिर मैं स्नैपचैट बना के और खुद देख के 10-15 बार फिर उसको डिलीट कर देता हूँ. अच्छा. What about you on social media? Your, Mr. Bachchan was the one who started it off.
and then put a lot of marketing agencies out of business because with his one tweet also he's to able to reach a billions and millions of followers. You're super active also on it as far as, you know, being accessible is concerned. I like that as well. Do you like interacting on this one-on-one basis? You're a private person also. Yeah, I mean, I use it as much as I feel like my need to be, you know, accessible. Need to keep to myself is, you know, not getting breached upon. Yeah. But I think you should use social media in that sense. You know, social media doesn't mean that just because social media is, हम लोगों को हर अपनी चीज़ बतानी है, हर बात बतानी, क्योंकि मे बी आई एम नॉट सो कम्फर्टेबल एज अ पर्सन टू टू लेट आउट टू मच अबाउट माई सेल्फ एंड दैट्स नॉट मी विद जस्ट सोशल मीडिया, दैट्स मी इन लाइफ इन जनरल. आई एम नॉट समवन हू शेयर्स टू मेनी थिंग्स एंड ऑल दैट. सो फॉर मी आई यूज इट हाउ मच आई फील लाइक आई शुड यूज इट, स्विच इट ऑफ. बट उसमें अच्छी बात क्या होती है कि यू नो यू गेट टू रियली पुट योर पॉइंट अक्रॉस विदाउट any middleman in between, like, you know, middlemen. You've done that a couple of times. Yeah, yes, who can always misconstrue what you're saying. So I think it's always better to say your truth. And I feel like I've done it a lot of times. Main bahut baar aise wo aise letters likh deti hu aur main dal deti hu. So these letters are typed when? I always say, whenever I see your letters, I maine kaha raat ko kiya hai ya din mein kiya hai? Because is it planned? I didn't feel aa raha tha likhne ka, so I put it. But it's nice. Yeah, so. I like I said, it's a one-on-one bit, so it always works. She recently done that a few days back as well. You can go on a Twitter handle, you'll be able to see it. But Diljit Paaji, jaane se pehle, ek aisi cheez jo आप इतने स्टाइलिश हो दैट यू हैव टू टेल द पीपल दैट अ गाय शुड नॉट लिव विदाउट कपड़ा या एनीथिंग एंड वन थिंग दैट यू कांट लिव विदाउट ऑन द सेट और ट्रैवलिंग और समथिंग. एक वन वन ये फोन फोन नहीं फोन फोन के अलावा फोन तो हर कोई यू नो हाउ मेनी शूज ही हैज. या आई हैव ऑलवेज नोटिस इवन आई डोंट नो आई वांट योर फेवरेट पोजीशन ऑफ शूज कितने होंगे ऐसे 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 दो घर नहीं जूतों के दो घर दो वन बीएचके बट आपकी ऐसी फेवरेट पोजीशन क्या है अगर आप आपसे पूछ जाए जो आपको पसंद है कपड़ों में. कपड़ों में शूज ओनली शूज. एंड व्हाट अबाउट यू वन थिंग दैट यू कांट लिव विदाउट इन व्हाट सेंस एनीथिंग क्लोथ्स मेकअप नॉट द फोन बट एनीथिंग एल्स दैट यू वुडंट लीव हाउस विदाउट फोन दैट्स इट. ऐसे मुझे ऐसा सी आई हैव टू ड्रेस अप बिकॉज आई एम एन एक्टर एंड हैव टू बी प्रेजेंटेबल बट इफ यू मेट मी बिफोर आई वाज एन एक्टर लाइक और इफ व्हेन यू नो व्हेन पीपल कम टू माय हाउस इन द मॉर्निंग कोई प्लम्बर आया हुआ है वो आया हुआ है वो ऐसे देख के मुझे शौक होता है इसलिए नहीं क्योंकि उसको मैं दिख गई उसको लगता है ऐसे बैठे रहते हैं घर में तो मैं अच्छा, ये बहुत अच्छी इंटरेस्टिंग बात बोलिए. आपके घर पर जैसे जब हाउस हेल्प आते हैं तो कितना टाइम लगता है उनको समझने में कि ओके आई एम वर्किंग इन अनुष्का जी हाउस और मुझे ज्यादा शौक नहीं होना चाहिए. आप इसे बातें करते हैं आप उनको फ्री टिकट देती हैं फ्री टिकट पिक्चरों के लिए. हाँ सब लोग जाते हैं एक दिन. अच्छा सो स्वीट. दिलीप पाजी आप करते हैं आपके घर पे जो काम करते हैं डू दे गेट एनी बेनिफिट्स? नहीं मैं टिकट तो नहीं मेरे से मांगी नहीं किसी ने मैंने आज तक दी नहीं. यार पाजी आप एक्चुअली उड़ता पंजाब देखने की बात बोली होगी पाजी. अब हम आएंगे हम सबको दिखाना है बट थैंक यू सो मच. थैंक यू वंस अगेन. लाइक आई से देयर इज अ लॉट ऑफ टैलेंट ऑन दिस चेयर एंड द काउच एंड देयर इज अ लॉट ऑफ ब्रेन्स बिहाइंड एवरीथिंग. दिस सोशल मीडिया किंग and the lady who will give it out there if you have to. By the way, you get a lot of replies also, right? Do you reply to a lot of people? No. Only when you feel like. I do what he does. Like if you start talking, I'll block. See you soon. Take care. And if Lori it is, it's going to be one, it's going to be a bit of a ride, let's put it that way. And if you haven't seen the trailer and the promo yet and you haven't understood what it's all about, watch it a couple of times, you'll figure it out. Bye-bye.